वीडियो में मैंने कुछ नया किया है। मैं आपको गाना प्ले करना तो सिखाऊंगा ही, साथ ही साथ गाने में कौन से स्वर सरगम यूज हो रहे हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। अभी हम इस सॉन्ग के मुखड़े की पहली लाइन को प्ले करना सीखते हैं। देखिए, आखिर तुम्हें। अब इस लाइन में स्वर कौन से यूज हुए हैं देखिए, सा